तो दोस्तों आज की शॉर्ट वीडियो में मैं अनबॉक्स एंड रिव्यू करने वाली हूँ एक कैसरोल को। ब्रांड है इसका सेलो, मटेरियल है इसका प्लास्टिक, कलर है इसका ग्रे। डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी और जो इसकी लिड है वो इजीली क्लोज और ओपन हो जाती है। सबसे बेस्ट पार्ट जो मुझे लगा वो है ये ड्रिप ट्रे। ये क्या करती है, स्टीम को एक जगह पे कलेक्ट नहीं होने देती, जिससे आपकी जो रोटी है वो काफ़ी टाइम तक गर्म रहती है। इसमें आपको डबल वॉल इंसुलेशन मिल जाता है और अंदर से पूरा स्टील का है। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से भी परचेज कर सकते हो।